औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम प्यारे अज़ीज़ दोस्तों, मैं आज आप लोगों के साथ एलडीसी इन इमिग्रेशन एंड पासपोर्ट ऑफ़िस के बारे में थोड़ी सी पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहूँगा। जिन दोस्तों ने एलडीसी इन इमिग्रेशन पासपोर्ट ऑफ़िस में एनटीएस के थ्रू टेस्ट दिया था, तो मेरी उन सब दोस्तों से गुजारिश है, उन सब दोस्तों को ये मैं इंफॉर्मेशन फॉर नेक्स्ट प्रोसेस ये देना चाहूँगा कि आप लोग जिन कैंडिडेट को उम्मीद है कि वो रिटन टेस्ट क्वालिफाई कर जाएंगे, क्योंकि अभी तक एनटीएस ने रिज़ल्ट इसका शो नहीं किया। इमिग्रेशन पासपोर्ट ऑफिस के जो डिफरेंट कैटेगरीज़ के टेस्ट हुए थे उनका अभी तक एनटीएस की तरफ से रिज़ल्ट शो नहीं हुआ। तो आप लोग जो एलडीसी कैंडिडेट हैं जिनको उम्मीद है कि उन्होंने रिटन टेस्ट उनका अच्छा हुआ था और वो उसको क्वालिफाई कर जाएंगे, तो वो टाइपिंग टेस्ट के ऊपर अभी से काम कर दें, अभी से उसकी टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिस शुरू कर दें। मुख्तलिफ़ वर्जन के टाइपिंग मास्टर अवेलेबल हैं, तो उसके ऊपर भरपूर काम शुरू कर दें। और मैं ज़्यादातर जो मेरे जहाँ तक मैंने टाइपिंग टेस्ट किया है, तो मैं आप लोगों को ये गाइड करूँगा कि आप लोग जो टाइपिंग टेस्ट है 2002 उसके ऊपर काम करें, क्योंकि उसके अंदर जो पैराग्राफ है वो इंतहाई डिफ़िकल्ट हैं। तो आप अगर उनके ऊपर प्रैक्टिस करेंगे तो आपकी जो टाइपिंग स्पीड है और जो उसकी प्रोफिशिएंसी है वो मज़ीद बेहतर हो जाएगी।